हेलो गाइस, स्वागत है स्वाति कुमारी शॉर्ट में। और ये मैं लेके आई हूँ, सर्दी का मौसम आ रहा है तो सर्दी खांसी जुकाम तो हमेशा सबको लगी रहती है। तो आप भी प्लीज़ ये करें, घर में घरेलू उपाय है और बच्चों को तो बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। बच्चे इसको मांग मांग के पियेंगे, क्योंकि जो बच्चे नहीं पीते हैं, जिनको काढ़ा नहीं पसंद है, वो ज़रूर पियेंगे। मैंने इसमें डाला है 2 गिलास पानी, जिसमें मैंने तुलसी के साथ साथ उसके मंजर भी डाले हैं, अजवाइन, सौंफ और काली मिर्च कूट के, और अदरक का एक टुकड़ा, और मैं इसके साथ डाल रही हूँ ये 2-4 पीस लौंग। अब इसको मैं आधा पूरा 2 से 1 गिलास हो जाए तब तक मैं इसको धीमे सेंक पर उबालूंगी। और आप ये देखेंगे कि बहुत जल्दी और काफ़ी जो जमी हुई छाती में कफ होती है वो भी निकलता है। तो प्लीज़, ये सर्दी आ रही है तो आप भी अपने घर में ऐसे छोटे मोटे काम करें और अपने घर को सेहतमंद बनाएं। थैंक यू।